आज मैं करूंगा 24 आवर ट्रेन ट्रेवलिंग ब्लॉग। हुआ यूँ कि आज मैं सज धज के तैयार हो जाता हूँ और आ जाता हूँ बरवाडी रेलवे स्टेशन। यहाँ पे मैं एक टिकट कटवा लेता हूँ, फिर मैं ट्रेन का वेट करने लगता हूँ क्योंकि आज मुझे 24 आवर ट्रेन ट्रेवलिंग ब्लॉग बनाना है। इंतजार की घड़ी खत्म हुई और ट्रेन आ जाती है। ट्रेन में आते ही मुझे सीट नहीं मिलता है तो मैं खड़े खड़े सफर काटने लगता हूँ। अभी मुझे ये नजारा देखने को मिलता है क्योंकि सभी तरफ हरियाली ही हरियाली है। बहुत ही मुश्किल के बाद मुझे एक सीट मिल जाता है। फिर मैं एक पाव रोटी को ठूसने लगता हूँ। अभी मुझे एक प्यारा सा नदी दिखता है। नजारों का आनंद लेते लेते सेव को भी चख लेता हूँ। उसके बाद ट्रेन बड़का खाना जंक्शन पर रुकती है, जहाँ पे उतर कर मैं थोड़ा सा टहल लेता हूँ और आगे का सफर जारी रखने के लिए मोबाइल देवता का यूज कर लेता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।